की ग्रैंड मास्टर। दोस्तों आज हम खराटे, साइनस, माइग्रेन कोई भी इश्यूज हो तो उसके लिए हम लोग 2 ऑयल का मिक्सचर जिसमें पेन ऑयल है और 1 ड्रॉप्स है, उसकी हम रेशो 20 ड्रॉप्स जो होंगी हमारी पेन ऑयल की होंगी और 10 ड्रॉप्स हमारी वंडर ड्रॉप्स की होंगी। और ऐसे ही हमें 4 बाती बनानी है। जैसे हम दीपम जलाते हैं तो बाती बनाते हैं, ऐसे ही हमें बाती बनानी है। और इसमें हम उस मिक्सचर को एक बाउल में, जो कांच का बाउल होगा उसमें हम लगाएंगे और इसकी टिप को हम डिप करेंगे। सिर्फ टिप को डिप करना है। इससे हमारा जो अपर ब्लॉकेज है, चेस्ट से ऊपर की जितनी भी ब्लॉकेज होंगी, यहाँ से लेकर यहाँ तक की ब्लॉकेज जितनी भी होंगी वो रिमूव आउट होंगी। और हमें ये देखो, हम ये डिप कर रहे हैं, 2 हमें कान में और 2 हमें नाक में लगानी है। ये प्रोसेस आप 10 मिनट तक कर सकते हैं। रात को सोने से पहले करेंगे तो इसका बेनिफिट आपको ज्यादा मिलेगा। और इसको लगाने के बाद हमें, जिसको भी लगाना है आप उनको बोलेंगे कि नाक से सांस लेनी है और मुंह से छोड़नी है। इसका बेनिफिट ये होता है, 10 मिनट लगाने से इसका बेनिफिट मिलेगा आपको। खराटों में जो खराटे आते हैं जिन लोगों को, उसमें इम्प्रूवमेंट होगी। माइग्रेन, साइनस हो, गुस्सा आता हो, चिड़चिड़ापन हो, नींद नहीं आती हो, ये सब प्रॉब्लम इसी से क्योर हो जाएंगी। सिर्फ पेन ऑयल और ड्रॉप को डॉक्टर साहब, ये पेन ऑयल और वंडर ड्रॉप किस चीज़ के हैं? ये सारे आयुर्वेदिक हैं। किचन डॉक्टर के जो किचन में सामान होता है उन्हीं के ये अर्क निकला हुआ है। जैसे लौंग, जावित्री, जायफल जैसी चीजें हैं। ये पेन ऑयल है और ये ड्रॉप्स हैं। इसके 20 ड्रॉप्स लेने हैं और इसके 10 ड्रॉप्स एक बाउल में मिक्स करना है और ऐसे ही बाती बनाकर नाक और कान में लगाना है। सिर्फ 10 मिनट का प्रोसेस है। और इसको इनहेल भी करना है? हाँ, नाक से, जैसे मैंने अभी बताया कि नाक से सांस लेना है और मुंह से छोड़ना है। ठीक है, आज के लिए इतना ही। थैंक यू।